अरे वाह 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 वाह, मुखड़ा तो ऐसा बनाया है जैसे कल उठ के पूरी फैमिली यही सब्जी खाने वाली है। हाँ, शर्म आती है तेरे को शर्म? कल सुबह तुम लोग मेरे ही अंदर से ब्रेड जैम लेके जाओगे और इस सब्जी को ऐसा इग्नोर करोगे जैसे टिंडर पे चश्मे वाले लड़के इग्नोर होते। हे चल मैं तुला साफ करते मस्त आज। अरे वाह, आज बरसों बाद मेरी सफाई कैसे याद आ गई? सास को मार के डालने का इरादा है क्या? काश कर पाती, वसीयत पे साइन ही नहीं किया बुढ़िया ने। तो क्या पति को मार के डालेगी? नहीं, उसकी पेंशन बंद हो जाएगी।